ওদের 5 কিলো মেলা বেশি আমরা মাছ রান্না শুনছি না काम बुझते ना काम कर रहा है लास्ट के दिया लिया हमें इसके बाद ये दिन आ गई itu dalam berbagai ये जब सामने किसी लोग कहीं कहीं चाहेंगे कोई बदला भी जा रही हम तुमको एक किलो ले लाए तो मछली है और कौन गई कोई काम कर रहा है आज तो किसी हल्दी बना हाँ आज 12 बजे से हल्दी ज़्यादा में बात करना ना चाहिए ना तो क्या है उसे हाल ले और काम दिया भाई इधर पंचवार काम दिया बाबा हम सीधा लोगों को घर ये है आज कल सीधा सीधा